In the previous lecture, I have already explained the single source shortest path algorithm, that is Dijkstra algorithm. Now in this video, I will explain the multi-source shortest path problem, that is Warshall algorithm. Now in Warshall algorithm, according to this method, we can compute the shortest path from each and every node to other node. So the methodology is this. First, we convert our graph into an adjacency matrix. Now, in this matrix, we replace all zero entries by some large number, except the diagonal elements. Diagonal elements remain zero because the distance from itself is zero. Source node and destination node is same. Okay. And there is no loop. So let us assume this matrix is denoted by Q naught after replacing zero with infinite and diagonal element is zero. Now we can compute from Q naught to Q1 matrix, Q1 to Q2 matrix. So we can generate matrix QK plus one from the previous matrix Q of K with the help of this logic. Now, according to this logic, there are two vertices, Vi and Vj, and we want to compute the shortest path. The first path is this one. This is the direct path and the weight is Qij. And another path from Vi to Vj is this through Vk. First, we go from Vi to Vk and from Vk to Vj. So if the path length of summation of path length of Vi to Vk plus Vk to Vj is minimum, then we will choose this shortest path in the next matrix. Okay. So matrix aap jab bhi drive karenge koi next matrix ko jab drive karenge, if you drive Q3 matrix, if you drive a Q4 matrix. So there are many ways from Vi to Vj, बहुत सारे हम vertices को cover कर रहे हैं, लेकिन हम उन vertices को cover करेंगे जिनका suffix जो है k है, okay? Suppose if I am going to drive a Qk plus one matrix from Qk matrix, so we will cover all vertices v1, v2, v3 to vk, जिनकी help से हम Vi से Vj तक shortest path को find out कर रहे हैं. सो धीरे धीरे मैट्रिक्स हम बढ़ाते जाएंगे, शॉर्टेस्ट पाथ का कंप्यूटेशन मैट्रिक्स हमारे आगे आते जाएंगे, बट द प्रीवियस मैट्रिक्स जो भी होगा उसने वर्टिसेस को कवर करते हुए हम नेक्स्ट शॉर्टेस्ट पाथ को निकालेंगे. सो एट लास्ट हम सारे वर्टिसेस को जब कवर कर लेते हैं तब हमें पता चलता है कि शॉर्टेस्ट पाथ का मैट्रिक्स ये है. सो दिस इज द फार्मूला. हेयर वी कंपेयर द टू मिनिमम, द फर्स्ट मिनिमम. नाउ दिस वेट, this is the original weight, this is the direct, and another weight from Vi to Vk is Qik, and from Vk to Vj is this one. So summation of this one and the original path compare kiya, jo bhi minimum hoga wo next matrix ka element banega. So we can derive the sequence of matrices Q0 to Q1, Q1 to Q2, and Q2 to Q3 and Qn, where Qn n is the number of vertices in whole graph. Let us explain with this example. Suppose there are four vertices and six edges. First, we convert this graph into a adjacency matrix. Now there are four vertices from V0 to V0. This is the zero. From V0 to V1, yes, path exist. From V0 to V2, no path. From V0 to V3, no path. Come to V1, V1 to V0, yes, path exist, weight is 7. V1 to V1, no path. V1 to V2, no path. V1 to V3, yes, path exist and the weight is 2. Come to V2, V2 to V1, V2 to V1, yes, path exists and weight is 3. V2 to V1, not V2 to V0,
V2 to V0, no path, and V2 to V1 path exists, that is weight is 3. Come to V2 to V2, no path, and V2 to V3, no path. V3 to V0, V3 to V0, yes, path exists and a weight is 4. And V3 to V1, no direct path. And V3 to V2, yes, path exists, weight is 1. And V3 to V3, loop is not allowed. So diagonal elements are 0. Now, according to Warshall, replace all zero entries by infinite, by except the diagonal elements where source and destination are same. Okay, so these zeros are replaced by infinite. Diagonal elements ko humne chhod diya, wo sare ke elements aapke zero hain. Now, this matrix is Q0. Now, from Q0, we can derive another matrix Q1. So, we will choose 0th row and 0th column in Q0 matrix and copy into a Q1. इसको सेम ऐसे ही आपने यहाँ पे इसको कॉपी कर लिया, 0th row and 0th column को. Now, what will be the value of elements here? So, according to formula, we can derive the matrix QK. Now put the value of K is 1. So we can put 1. So this is 1 minus 1, that is 0. So we can derive Q1 with the help of Q0. Okay. Now I want to calculate this question mark. So what is the coordinate of this one? This is 1, 1. So put here 1, 1. So this is 1, 0 and this is 0, 1. It means that in previous matrix, compare this element. This is 0. 0 is here. Okay. Now this is 1, 0. So this is 1, 0. It means 7. So 7 will be here plus. And 0, 1, that is 5. This one. So compare the previous path that was 0 earlier. Okay, with the selected row and selected column ke upar values jo hain unke summation se, that is 7 plus 5. So that is 12. So 12 compare with 0, but 0 is minimum. So we will go with this element, minimum value. So question mark ko hum replace karenge is 0 value ke saath mein. This one. So by the way, diagonal elements में तो हमें computation करने का according to this formula कोई ज़रूरत है नहीं, हम इसको as it is copy कर देंगे. But ये formula हम next element के ऊपर यहाँ पर apply करेंगे. So the thumb rule is this कि आप selected row, selected column के ऊपर जो values हैं, उनका summation करके compare करेंगे that value. तो जो भी minimum होगा, उसको वहाँ पे replace किया जाएगा. Now come to the next slide. So this is my Q0 matrix. आपने Q0 matrix से Q1 matrix derive करेंगे. So 0th row and 0th column को select किया. Okay. Now the diagonal elements को यहाँ पे copy किया. 0. This is also 0 and this is also 0. Now what about this one? This is a question mark. To go to here. The previous path was nothing. कोई path नहीं था. Selected row or selected column के ऊपर value 7 plus infinite. This, that is also infinite. So infinite remains same, no minimum. Now come to this. यहाँ पर क्या value आएगा? The previous matrix में आप देखें यहाँ पे this is 2. Selected row infinite, selected column is 7. 7 plus infinite, infinite. Infinite को compare किया 2 के साथ में, so 2 is minimum. So 2 remains same. Now come to here. So this is 3. Selected row 5, selected column is infinite, but 3 minimum rehne wala hai. Isi tarah se yahan pe infinity rahega minimum. Now come to here. So selected row or selected column ke upar values ka summation kitna hai? That is 4 plus 5, that is 9. 9 ko compare ki aapne infinite ke saath mein. So you put here 9. Now come to in this position. 3, 2. So previous, this is 1. Selected row is infinite. Selected column is 4. 4 plus infinite is infinite. So minimum is 4. 1. So what is the meaning of this one? Pehle aap
ने बोला कि V3 से V1 पे जाने का पाथ एग्जिस्ट नहीं करता है, लेकिन इस मैट्रिक्स में हम कहते हैं V3 से V1 पे जाने का पाथ एग्जिस्ट करता है एंड द वेट इज 9. सो V3 इज हेयर एंड V1 इज हेयर. तो V3 से अगर हम V1 पे जाएंगे तो वी कैन गो फ्रॉम V0. सो V3 टू V0 एंड V0 टू V1, दैट इज 4 + 5, दैट इज 9. दैट्स व्हाई हियर 9. ओके, नाउ और भी ऑप्शन है V3 से V1 पे जाने के. आप देख सकते हैं यहाँ पे V2 के थ्रू भी जा सकते हैं, लेकिन हम अभी V2 वर्टेक्स को कवर नहीं करेंगे. जो भी सफिक्स है उन सफिक्स के अकॉर्डिंग, हमने Q0 से Q1 को ड्राइव किया तो हम जीरो सफिक्स के वर्टिसेस को ही कवर कर रहे हैं, दैट इज ए V0. ओके, इन नेक्स्ट मैट्रिक्स में हम इस ऑप्शन को भी देखेंगे. नाउ कम टू द नेक्स्ट स्लाइड. आपके पास में Q1 मैट्रिक्स आ चुका है. Now in Q1 matrix, now select first row and first column. So this is first row and this is first column. Now drive Q2 matrix from Q1. आप इस रो और कॉलम को एज इट इज यहां पर कॉपी करेंगे. ओके, नाउ द डायगोनल एलिमेंट्स रिमेन सेम, दैट इज 0, 0 एंड देन 0. नाउ व्हाट अबाउट दिस? सो This is 5 corresponding column के ऊपर, corresponding row के ऊपर infinite. So 5 plus infinite, infinite. Compare के infinite के साथ तो infinite ही रहेगा. Now come to here. This is a question mark कि हमें यहाँ पे क्या रखना है. So selected row के ऊपर value 2 है, selected column के ऊपर value 5 है. तो 5 plus 2 that is 7. 7 compare के infinite के साथ तो 7 is minimum. It means पहले path exist नहीं करता था V0 से V3 पे, अब path exist करता है. हम जा सकते हैं. And the weight is 7. So V0 is here, source, and V3 is here. So we can go from V0 to V1 and V1 to V3. That is 5 plus 2, that is 7. Okay. तो आप कौन से vertices के through, इसके पहले आप ये जो suffix है, इतने vertices तक का use कर सकते हैं अपने shortest path को find out करने के लिए. Now come to here. Now this is next element. This is infinite. Corresponding row value is 7. Corresponding column the value is 3. 7 plus 3 that is 10. So 10 को infinite से compare किया. So 10 is minimum. Okay. So shortest path V2 से V0 पे जाने का पहले exist नहीं करता था, अब exist करता है. And the total path length is 10. Now come to here. So question mark. So corresponding रो और करस्पॉन्डिंग कॉलम के ऊपर वैल्यूज प्रीवियस मैट्रिक्स में कितना है, 3 प्लस 2 5, कंपेयर किया इनफाइनाइट के साथ में. सो यू रिप्लेस हियर 5, नॉट इनफाइनाइट. ओके, सो पाथ एग्जिस्ट करता है V2 से V3 पे जाने का. दिस इज सोर्स नोट एंड दिस इज डेस्टिनेशन नोट. अर्लियर कोई पाथ एग्जिस्ट नहीं था, लेकिन अब पाथ एग्जिस्ट करता है एंड द वेट इज 5. नाउ कम टू हियर. दिस इज 4 करस्पॉन्डिंग रो एंड करस्पॉन्डिंग कॉलम के ऊपर वैल्यू, दैट इज 7 प्लस 9 दैट इज 16. 16 कंपेयर विद 4, सो 4 इज मिनिमम, नो चेंज. ओके, नाउ कम टू हियर. दिस इज 1 करस्पॉन्डिंग रो एंड करस्पॉन्डिंग कॉलम के ऊपर वैल्यूज अगर हम देखते हैं, दैट इज 9 प्लस इनफाइनाइट दैट इज इनफाइनाइट, बट मिनिमम इज 1. सो 1 यहाँ पे सेम रहने वाला है. सो अब हमने वर्टिसेस कवर किए V0 एंड V1 का यूज करते हुए शॉर्टेस्ट पाथ, जितने भी शॉर्टेस्ट पाथ पॉसिबल हैं या नहीं है वो सब हमने यहाँ पे कंप्यूट किए. नाउ इन द सेम मैनर वी कैन ड्राइव Q3 मैट्रिक्स विद द हेल्प ऑफ Q2. सो दिस इज योर Q2 मैट्रिक्स. नाउ इन Q2 मैट्रिक्स सेलेक्ट सेकेंड रो एंड सेकेंड कॉलम. दिस इज सेकेंड कॉलम एंड दिस इज सेकेंड रो. और Q3 मैट्रिक्स में इसको एज इट इज कॉपी किया. डायगोनल एलिमेंट 0, 0, 0. ओके, Now what will be the value of this? V0 से V1 पे जाने का पाथ पहले 5 था. So अभी भी पाथ रहेगा. Corresponding column के ऊपर infinite, corresponding row के ऊपर 3, तो 3 plus infinite that is infinite, तो minimum is 5. Now come to here in this position. Corresponding column infinite, corresponding row is 5. So 5 plus infinite, infinite, minimum 7 ही रहने वाला है. इस पोजीशन पे भी और यहां पर भी, यहां पे भी अगर हम देखते हैं, सो दिस इज करस्पॉन्डिंग कॉलम के ऊपर इनफाइनाइट, करस्पॉन्डिंग रो के ऊपर 10, 10 प्लस इनफाइनाइट इज इनफाइनाइट, दैट्स व्हाई 7 इज मिनिमम.
यहाँ पर मैंने भी एक्सप्लेन किया था. नाउ इन दिस पोजीशन कोरस्पॉन्डिंग रो के ऊपर वैल्यू 5, कोरस्पॉन्डिंग कॉलम के ऊपर इनफाइनाइट, तो 5 प्लस इनफाइनाइट कंपेयर विद 2, सो 2 इज मिनिमम. नाउ कम टू हेयर दिस वन. ओके, सो कोरस्पॉन्डिंग रो और कोरस्पॉन्डिंग कॉलम के ऊपर वैल्यूज आप देख सकते हैं, दैट इज 10 प्लस 1 11, 11 कंपेयर विद 4, सो 4 इज मिनिमम नॉट 11, नो चेंज. यस, यू कैन लुक एट दिस पॉइंट, V3 टू V1 पे जाने का पाथ एग्जिस्ट करता है ना, वेट इज 9. नाउ कोरस्पॉन्डिंग रो एंड कोरस्पॉन्डिंग कॉलम के ऊपर वैल्यूज कितना है, दैट इज 3 एंड 1, सो 3 प्लस 1 पाथ लेंथ को सम किया, दैट इज 4, 4 कंपेयर विद 9, सो 4 इज मिनिमम, सो चेंज हेयर. ओके, सो पहले आप बोलते थे V3 से V1 पे जाने का पाथ एग्जिस्ट है एंड अ वेट इज 9. V3 से V1 पे जाने का पाथ है, वेट इज 9, तो दिस इज 4 एंड दिस इज 5, 4 प्लस 5 9. बट अब दूसरा पाथ एग्जिस्ट करता है V3 से V1 पे, यू कैन गो थ्रू V2. V3 से V2 पे जाइए और V2 से V1 पे जाइए, सो दिस इज 1 एंड दिस इज 3, सो 1 प्लस 3 इट इज 4. तो आप देखेंगे आपके जो वेट्स जो हैं वो रिड्यूस हो रहे हैं, पाथ लेंथ रिड्यूस हो रही है. अभी तक आपने V3 से V1 पे जाने का जो पाथ चूज किया था तो उसके सफिक्स V1 में वर्टिस वर्टेक्स को यूज किया था, लेकिन अगर आप Q3 मैट्रिक्स ड्राइव कर रहे हैं तो आप V1, V0, V1 एंड V2 किसी का भी यूज कर सकते हैं शॉर्टेस्ट पाथ निकालने. अभी तक V2 का यूज नहीं कर सकते लेकिन अब कर सकते हैं, तो आपने V2 को चूज किया तो हमारे पास अनदर शॉर्टेस्ट पाथ आ चुका है. नाउ वी कैन ड्राइव अनदर मैट्रिक्स Q4 विद द हेल्प ऑफ Q3, सो दिस इज माई Q3 मैट्रिक्स. नाउ इन Q3 मैट्रिक्स इफ आई वॉन्ट टू ड्राइव Q4, सो वी विल सेलेक्ट फोर्थ कॉलम एंड फोर्थ रो और इसको नेक्स्ट मैट्रिक्स में कॉपी किया, दैट इज ए Q4 मैट्रिक्स में आपने इसको एज इट इज कॉपी किया. नाउ डायगोनल एलिमेंट्स इज जीरो बिकॉज द डिस्टेंस फ्रॉम इट सेल्फ इज जीरो, सोर्स नोड और डेस्टिनेशन नोड का. ओके, नाउ कम टू हेयर क्वेश्चन मार्क, क्या वैल्यू आएगा. नाउ द एग्जिस्टिंग पाथ लेंथ इज 5 और अब हम सिलेक्टेड रो और सिलेक्टेड कॉलम के ऊपर का जो समेशन लेते हैं, दैट इज 4 प्लस 7 11, 11 और 5 का कंपेरिजन, तो 5 ही मिनिमम रहने वाला है. नाउ कम टू हेयर, नाउ इन दिस पोजिशन सिलेक्टेड रो एंड सिलेक्टेड कॉलम 7 प्लस 1 दैट इज 8, सो पुट हेयर 8, अब आपका पाथ एग्जिस्ट करता है. नाउ कम टू हेयर, आपका वैल्यू इज 7, सो सिलेक्टेड रो एंड सिलेक्टेड कॉलम के ऊपर आप देखिए, दिस इज 4 प्लस 2 6 कंपेयर विद 7, तो 6 इज मिनिमम, सो चेंज हेयर दिस इज 6. व्हाट इज दिस, V1 से V0 पे आप जाते थे तो पाथ लेंथ था 7, अब V0 से V1 पे जाते हैं तो पाथ लेंथ है 6. V1 टू V0, सो V1 इज हेयर, V0 इज देयर. पहले हम डायरेक्ट पाथ था दैट इज 7, अब हम V3 के कवर करते हुए अगर पहुंचते हैं तो दैट इज 2 प्लस 4 दैट इज 6, सो दिस इज द शॉर्टेस्ट पाथ. तो अभी आपने Q4 मैट्रिक्स को ड्राइव किया तो इससे पहले Q3 से ड्राइव कर रहे हैं, तो आप V0, V1, V2 एंड V3 वर्टिस इसका सबका यूज करते हुए आपको देखना है कि शॉर्टेस्ट पाथ अब क्या है. सो दैट्स व्हाई यू यूज V3 वर्टेक्स हेयर, कवर किया आपने तो आपको मिला शॉर्टेस्ट पाथ. नाउ कम टू द नेक्स्ट पॉइंट, सो दिस इज इनफाइनाइट सेलेक्टेड रो एंड सेलेक्टेड कॉलम, दिस इज 2 प्लस 1 3, सो पाथ एग्जिस्ट करता है एंड द वेट इज 3 V1 से V2 पे जाने का. नाउ कम टू हियर दिस क्वेश्चन मार्क, सो दिस इज 10 सेलेक्टेड रो एंड सेलेक्टेड कॉलम, दैट इज 4 प्लस 5 दैट इज 9, 9 कंपेयर विद 10, सो 9 इज मिनिमम, सो चेंज आपने यहां पे 9 पुट किया. ओके, इट मींस V2 से V0 पे जाने का पाथ एग्जिस्ट करता है, अर्लियर पाथ लेंथ वाज 10 बट अब रिड्यूस होकर के 9 हो गया. सो V2 से V1, दिस इज V2 एंड दिस इज V1. ओके, दिस यू कम V2 टू V0, सो दिस इज V2 एंड दिस इज V0. तो पहले हम जाते थे V1 के थ्रू, दैट वाज 3 प्लस 7 10, लेकिन अब हम जा रहे हैं V2 टू V1, V1 टू V3 एंड V3 टू V0, दैट इज 3 प्लस 2 5, 5 प्लस 4 9, सो दिस इज द शॉर्टेस्ट पाथ. ओके, तो आप देखेंगे आपने V3 वर्टेक्स को कवर अप किया क्योंकि आप Q3 से ड्राइव कर रहे हैं,
तो वी थ्री जो सफिक्स है उससे पहले वी टू एंड वी वन एंड वी नॉट सबका यूज कर सकते हैं. ओके सो यू यूज एंड यू गॉट द शॉर्टेस्ट पाथ हेयर. ओके नाउ कम टू द नेक्स्ट. तो अब नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर आएंगे. सो दिस इज थ्री सिलेक्टेड कॉलम एंड सिलेक्टेड रो के ऊपर फोर प्लस फाइव नाइन बट थ्री इज मिनिमम. नाइन और थ्री में थ्री सो नो चेंज. जो आपका पहले पाथ था वही मिनिमम है एंड डायगोनल एलिमेंट इज सेम. सो इन दिस वे दिस मैट्रिक्स इज फाइनल मैट्रिक्स. ओके जो कि आप कंप्यूट किया शॉर्टेस्ट पाथ लेंथ फ्रॉम ईच एंड एवरी नोड टू अदर नोड. सो वी नोट दीज आर द सोर्स नोड एंड दीज आर द डेस्टिनेशन नोड. हर एक से हर एक पे जाने का पाथ और उसका शॉर्टेस्ट पाथ इस मैट्रिक्स में पाथ लेंथ दिया हुआ है. सो दिस इज योर फाइनल आंसर. सो आपका एल्गोरिथम किस तरीके से वर्क कर रहा था नाउ एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से. सो व्हाट वाज द लॉजिक. फर्स्ट यू कन्वर्ट योर ग्राफ इनटू अ एडजेसेंसी मैट्रिक्स. नाउ इन एडजेसेंसी मैट्रिक्स रिप्लेस ऑल जीरो एलिमेंट्स with some large number except the diagonal elements where source and destination vertices are same. Now this matrix is represented by Q naught. Now after that you can derive another matrices. Okay, let us assume the total number of vertices are capital N in the whole graph. तो सबसे पहले आप क्या काम करेंगे, आप अपने जीरो एंट्रीज को इनफाइनाइट में कन्वर्ट करेंगे. सो फॉर ईच स्टार्टिंग वर्टेक्स आई फ्रॉम वन टू एन एंड फॉर ईच डेस्टिनेशन वर्टेक्स जे फ्रॉम स्टार्टिंग टू एंड. नाउ इफ एडजेसेंसी मैट्रिक्स में अगर वो वेट जीरो है सो रिप्लेस दैट वैल्यू इन द मैट्रिक्स क्यू विद इनफाइनाइट. ओके अदरवाइज आप सेम वैल्यू जो भी वेट है उसका पॉजिटिव वेट या नेगेटिव वेट वो आप उस मैट्रिक्स के एलिमेंट में वहां पे कॉपी करेंगे. ओके सेम अदरवाइज. सो जीरो रिप्लेस कर दिया आपने इनफाइनाइट के साथ. बट यहाँ पे डायगोनल एलिमेंट्स भी अगर जीरो था जहां पे पाथ एग्जिस्ट नहीं करता था वो भी आपका इनफाइनाइट से रिप्लेस हो गया. सो कम टू द स्टेप नंबर सिक्स. नाउ फॉर ईच वर्टेक्स फ्रॉम वन टू एन नाउ पुट ऑल इनफाइनाइट ऑफ डायगोनल एलिमेंट विथ जीरो. ओके दिस इज द सोर्स नोड एंड दिस इज द डेस्टिनेशन नोड. तो सोर्स एंड डेस्टिनेशन आर सेम. आपने उसको जीरो से रिप्लेस कर दिया. सो डिस्टेंस फ्रॉम इटसेल्फ इज जीरो. ओके नाउ आफ्टर दैट यू कैन ड्राइव मैट्रिक्स मैट्रिक्स क्यू के. ओके फ्रॉम वन टू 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 थ्री थ्री से फोर मैट्रिक्स को ड्राइव करेंगे. नाउ फॉर ईच रो एंड ईच कॉलम now compare the distance from I to J compare with another vertex take K from I to K plus K to J. इन दोनों के path length का summation जो भी minimum होगा वो next element होगा matrix का. so if this portion is minimum so go with this next element otherwise Q I of J will remain same. जो भी मिनिमम था ऑलरेडी वो ही रहेगा. सो ये लूप आपका चलेगा नेस्टेड लूप. ओके थ्री नेस्टेड लूप. तो फाइनली आपके पास में मैट्रिक्स के वो सारे एलिमेंट जनरेट हो जाएंगे जो कि शॉर्टेस्ट पाथ लेंथ को रिप्रेजेंट करते हैं. सो इन दिस वीडियो इज इनफ. थैंक यू सो मच.